हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू मुकबैंग सोल। और आज की वीडियो जो है आप देख रहे होंगे, मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ क्योंकि मुझे लगा था कि सारा जो है ऑडियो रिकॉर्ड हो रही है, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि माइक तो ऑन ही नहीं हुआ और कोई रिकॉर्डिंग तो हुई नहीं है ऑडियो, इसलिए मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। और आज की वीडियो में मैं अगेन स्पाइसी नूडल चैलेंज करने वाली हूँ और आप लोगों को स्पाइसी नूडल चैलेंज देखना तो बहुत पसंद है। बहुत ही ज़्यादा स्पाइसी नूडल्स हैं, मुझे खा के भी बहुत मज़ा आया है। और आप मेरी जो है वॉइस ओवर के साथ वीडियो को एंजॉय करें। बैड लक थी जो मैंने माइक चेक ही नहीं किया कि ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा है कि नहीं कर रहा, ऑन हुआ है कि नहीं हुआ। और अब जब मैं वीडियो एडिट करने बैठी हूँ फिर मुझे पता चला कि ऑडियो तो कोई रिकॉर्ड ही नहीं हुई। तो आप ऐसी मेरी वीडियो को एंजॉय करें। आप बताइए आपको स्पाइसी नूडल्स पसंद हैं कि नहीं पसंद, या आपको में से किसको जो है स्पाइसी खाना खाना पसंद है और किसको स्पाइस खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। और अपनी फेवरेट डिश भी कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बेसिकली मैं तो फूडी और मुझे तो हर तरह का ही खाना अच्छा लगता है। मुझे स्पाइसी भी अच्छी लगती हैं और माइल्ड फ्लेवर्स भी मुझे अच्छे लगते हैं, और डिज़र्ट्स तो वैसे ही मेरे फेवरेट हैं। आप बताइएगा कि आपको कौन सा डिज़र्ट पसंद है। मुझे तो तकरीबन सभी पसंद है, मीठा मुझे अच्छा लगता है। ऑलमोस्ट हाफ़ नूडल्स जो है मैंने खा लिए हैं, अब थोड़ी सी मेरी नूडल्स रह गई हैं ख़त्म करने वाली। और आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना भी मत भूलिएगा। और आप अपनी सजेशन भी दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में अगर आप कोई स्पेसिफिक फूड या फूड चैलेंज देखना चाहते हैं तो। और आपको ये भी बताइए कि आपको मुकबैंग वीडियोस देखने का ज़्यादा मज़ा आता है या आपको चैलेंज वीडियोस देखना ज़्यादा पसंद है, तो फिर मैं नेक्स्ट उसी हिसाब से वीडियोस बनाया करूँगी। नूडल्स में मैंने थोड़े से चिकन चंक्स ऐड किए थे, तो मैंने कहा कि पहले ये चिकन चंक्स जो है ये ख़त्म कर लेती हूँ, फिर अपने नूडल्स की लास्ट बाइट लेती हूँ। मुझे तो नूडल्स खा के बहुत मज़ा आया है। होप सो कि आप लोगों को भी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए फूड या फूड चैनल के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय, टेक केयर।